हेलो नमस्कार मैं मंजित साहू आपलोके चाइसे मंजित भिटी ब्लग और मैं आज गई आसो रंगापारा तो इतना पासी मैं फुलबारी तो आग ब्लग तो आपलोके चाई थक तो मैं इतना बहुते बिजी हो ब्लग तक एडिट कर समय पा ना और एडिट कर मोक अलग समय लगे कारण मैं अलग कर जाऊँ तो बहुत दिन मूरत एफाले मैं मिनिमाम 3 बছৰ मान हल तो एफाले रास्ता चाওক कि धुनिया तो एफाले देखिए पाइसे चाওক एफाले तो इतना आम क्या कामत गई आसो तो भाविशो भिडिओ कर देखुवाई दिम तो चाई थकिब और आपलोके गम पाइसे 2023 सनत बारसे भावना हम आम जामुगुरिहाटत मार्चर 7 तारिखर पर 10 तारिखলৈके तो आहिब सकलोए तो मैं इतना मैं बारसे भावना काम चलिसे आजिर मैं इतना ब्लग पाइसे ट्रेन आहि आछे तो आपलोक अलग देखुवाई दिम तो एफाले प्लेसबिलाक देखिब पाइसे किमान धुनिया या चाওক एबार आमी इतना आसो रंगापारा स्टेशনৰ ওচৰত तो आपलोक देखुवाई दिम ट्रेन तो आहि आछे और ट्रेन आहि थकार बारे रोड क्लोज कर थैছিল तो इतना आम गई आसो रंगापारा जी कामत आइसिलो कामर कारण तो बेली पोहर देखिसे किदरे आगफाले बहिसे चकुते एकदम डायरेक्ट तो एफाले सब भिउज कि धुनिया तो आज भिडिओ इमाने आछिल जदि चाই ভাল লাগে प्लिज लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब कर दिब तो बाय बाय।